भारत की खोज किसने की? ए. वास्को ड गामा, बी. फाहियान, सी. अल-बेरूनी, डी. इब्न बतूता। आपका सही जवाब है ए. वास्को ड गामा। सफेद हाथी किस देश में पाया जाता है? ए. श्रीलंका, बी. थाईलैंड, सी. मलेशिया, डी. भारत। आपका सही जवाब है बी. थाईलैंड। भारत के किस राज्य में साक्षरता दर सबसे कम है? ए. बिहार, बी. ओडिशा, सी. उत्तर प्रदेश, डी. पंजाब। आपका सही जवाब है ए. बिहार। भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? ए. पंजाब, बी. उत्तर प्रदेश, सी. अरुणाचल प्रदेश, डी. असम। आपका सही जवाब है सी. अरुणाचल प्रदेश। शरीर के किस अंग में रक्त नहीं पाया जाता? ए. आँख, बी. दिल, सी. कॉर्निया, डी. फेफड़ा। आपका सही जवाब है सी. कॉर्निया। भारत में चूहे का मंदिर किस राज्य में है? ए. मध्य प्रदेश में, बी. राजस्थान में, सी. उड़ीसा में, डी. तमिलनाडु में। आपका सही जवाब है बी. राजस्थान में। सबसे ज्यादा प्रोटीन किस में पाया जाता है? ए. मूंग की दाल में, बी. मसूर की दाल में, सी. चने की दाल में, डी. उड़द की दाल में। आपका सही जवाब है ए. मूंग की दाल में। 100 रुपए के नोट पर कितनी भाषाएं लिखी जाती हैं? ए. 18 भाषाएं, बी. 19 भाषाएं, सी. 17 भाषाएं, डी. 20 भाषाएं। आपका सही जवाब है सी. 17 भाषाएं। सबसे सस्ता सोना किस देश में मिलता है? ए. भारत में, बी. नेपाल में, सी. सऊदी अरब में, डी. पाकिस्तान में। आपका सही जवाब है सी. सऊदी अरब में। ऐसा कौन सा पेड़ है जो काटने पर बच्चे की तरह रोता है? ए. बरगद का पेड़, बी. पीपल का पेड़, सी. मैट्रिक का पेड़, डी. चंदन का पेड़। आपका सही जवाब है सी. मैट्रिक का पेड़।